Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. ये हमारी KGF सीरीज सीजन 2022 की 16th वीडियो है और जो नगीना आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं ये बच्चे का नाम बाबाजान है। माशाल्लाह बच्चे का चेहरा, रुबाब और लटकन उसको एक अलग लेवल की खूबसूरती देती थी। माशाल्लाह से 100% तर गुलाबी रोमन पंच फेस होने के साथ अगर आप गौर से देखें उसके चेहरे की झुर्रियां और कलर कॉम्बिनेशन, सिक्के, कान की लेंथ, पीछे की झालर माशाल्लाह से ओवरऑल इसको यूनिक बनाती थी। अब अगर आप अग्रेशन लेवल पूछें तो मुझे शायद बताने की ज़रूरत नहीं, ये वीडियो ही बताती है कि किस कदर अग्रेसिव था। सिर्फ छोड़ने की देर थी और बकरा घुस के मारता था। दीवार के पास बांध दो तो दीवार को मारता था, कैबिन में रखो तो फलियां तोड़ता था, बाजू में से अगर बकरा जाए तो बकरे को घुस के दबाता था। इसके साथ खेलने में लोगों के पसीने छूट गए। 6 दात, 38.5 इंच हाइट, 70-75 kg अप्रोक्स। ये बकरा ऐसे ओनर का था जिनकी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कुर्बानियाँ होती है, तो उनसे वॉइस नोट लेना मुमकिन नहीं था। बस परवरदिगार हम सब की नीयत और कुर्बानियाँ कबूल करें इंशाल्लाह। At last, thank you very much for watching this video and take care. Allah Hafiz.